अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों, आज की वीडियो में मौजूद गाड़ी जो है, इस गाड़ी का मसला ये है कि इंजन जो है इसका वाइब्रेशन कर रहा है, इंजन में वाइब्रेट है, या इंजन आप कह सकते हैं कि अगर इंजन में मिस फायर हो या इंजन जो है मिसिंग कर रहा हो या इंजन में शेकिंग हो कि इंजन जो है हिल रहा है आपका, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। इस वीडियो में मौजूद जो गाड़ी है इसका यही मसला है कि इंजन की जो पावर है वो इसकी लो है। गाड़ी आप देख सकते हैं टोयोटा करोला गाड़ी है, ये 2017 मॉडल है, न्यू गाड़ी है, अभी बहुत ज़्यादा चली हुई नहीं है, लेकिन इंजन जो इसका है वो वाइब्रेशन कर रहा है या इंजन में मिसिंग है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इसको डायग्नोस करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या मसला है, ये क्यों वाइब्रेशन कर रहा है, और इसी वीडियो में हम इस इंजन की जो डायग्नोस करने के बाद प्रॉब्लम होगी, जो मसला होगा, उसको सही करेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप पुराने हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो हमारी शुरू है जी। ये देखें इंजन, अभी मैं आपको नज़दीक करके भी दिखाऊंगा, लेकिन ये आप गाड़ी की लुक देख लें, बिल्कुल न्यू गाड़ी है। 1800 सीसी 1.8 एल इसका इंजन है, 2ZR इसका इंजन है। अगर आपकी गाड़ी टोयोटा करोला है या इसके अलावा कोई भी गाड़ी है उसमें इस तरह का मसला है, तो आप इस तरह ही डायग्नोस कर सकते हैं जिस तरह आप इस वीडियो में देखेंगे। तो ये 2ZR 1800 सीसी इंजन है, और टोयोटा करोला गाड़ी में ही 1ZR 1600 सीसी और 3ZR 2000 सीसी इंजन जो है वो आता है। ये न्यू मॉडल गाड़ी है तो इसमें 2ZR है, लेकिन जो पुराने मॉडल हैं टोयोटा करोला के, उनमें 1NR या 1ZZ 2ZZ या 3ZZ इंजन आते हैं। तो दोस्तों, ये देखें बहुत ज़्यादा नहीं चली हुई है गाड़ी, हमारी 33,551 किलोमीटर चली हुई है। तो ये अभी मैं आपको बाहर से भी दिखाऊंगा कि इंजन जो है किस तरह वाइब्रेशन कर रहा है। इस तरह बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन इंजन को एक्सीलेटर दें तो इंजन जो है बहुत ज़्यादा हिलता है। तो ये मैं आपको दिखाने के लिए अभी इसके ऊपर ये देखें बॉटल को रखता हूँ, तो ये देखिए आप किस तरह से वाइब्रेशन कर रही है। ये इस तरह, यानी कि बहुत ज़्यादा मिसिंग नहीं है, लेकिन इंजन की पावर जो है वो कम है, इंजन में वाइब्रेशन है। जब हम एक्सीलेटर देते हैं तो उस टाइम थोड़ी ज़्यादा महसूस होती है। तो रोड पर भी जो गाड़ी की पावर है वो बिल्कुल ऐसे नहीं है जिस तरह नॉर्मल एक अच्छी गाड़ी की होती है। ये देखें दोस्तों, ये देखें, ये वो इसको एक्सीलेटर दें तो फिर गाड़ी जो है ज़्यादा वाइब्रेशन करती है एकदम, और उसके बाद दोबारा से थोड़ी सेट हो जाती है। तो सुबह के टाइम जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं उस टाइम भी थोड़ी सी वाइब्रेशन करती है, लेकिन उसके बाद कुछ सही हो जाती है। लेकिन आम रूटीन में ये इस तरह है। अब ये देखें बॉटल जो है हिल रही है, तो ये इसीलिए हिल रही है कि इंजन जो है वाइब्रेशन कर रहा है। तो दोस्तों, जब गाड़ी का इंजन इस तरह वाइब्रेशन करे या उस मिसिंग करे या उसकी पावर कम हो, तो उसमें सबसे पहले आप उसका जो है फ्यूल पंप का प्रेशर होता है उसको चेक करना चाहिए। अगर वो सही हो तो फिर उसके बाद उसके प्लग वगैरह जो होती हैं, स्पार्क प्लग, उनको चेक करना चाहिए। उसके बाद उसके जो पाइप वगैरह होते हैं इनटेक के हवा वाले, उन पाइपों को चेक करना चाहिए। अगर वो सब कुछ सही हो तो ये न्यू गाड़ी है, इसमें ये सब कुछ सही है क्योंकि इसके स्पार्क प्लग वगैरह और सब कुछ सही होगा। तो ये देखें, इसके यहाँ पे मैं ये फ्यूल इंजेक्टर होते हैं इनको चेक कर रहा हूँ कि पिस्टन देख रहा हूँ कि मैं कौन सा सही काम कर रहा है कौन सा नहीं। ये मैंने पिस्टन 1 और 2 का जो स्विच हटाया इंजेक्टर का, तो आप देख सकते हैं इंजन वाइब्रेशन करने लग जाता था ज़्यादा, तो यानी कि वो सही काम कर रहे हैं। ये भी मैंने नंबर 3 का और 4 का हटाने लगा हूँ, तो ये देखें इनको हटाने से इंजन जो है बहुत कम वाइब्रेशन कर रहा है, यानी कि ये जो है सही काम नहीं कर रहे हैं। इनको मैं रिमूव करता हूँ या लगा रहने दूँ, इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं कर रहा है, यानी कि ये सही काम नहीं कर रहे हैं। तो इसके जो इंजेक्टर हैं इनके स्विच हटाने का मकसद ये है कि इनको हटाने से इंजन की जो लाइट है वो भी ऑन नहीं होती है, और आप आसानी से चेक कर सकते हैं कि कौन सा काम कर रहा है कौन सा नहीं कर रहा। अगर आप इग्निशन कॉइल का जो स्विच है वो हटाते हैं तो चेक लाइट जो है वो ऑन हो जाएगी। तो मैंने अब इसका ये डायग्नोस किया है कि इसके जो फ्यूल इंजेक्टर हैं दोस्तों वो सही काम नहीं कर रहे हैं। नंबर 1 और नंबर 2 जो है वो फिर भी कुछ सही हैं, लेकिन नंबर 3 और 4 जो है वो काम कर रहे हैं लेकिन बिल्कुल सही नहीं कर रहे हैं।
तो अब मैं इसके जो फ्यूल इंजेक्टर है इनको खोलता हूँ और इनको खोलने के बाद हम इनको क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद दोबारा से इंस्टॉल करेंगे। तो देखेंगे कि फिर हमारी गाड़ी किस तरह स्टार्ट होती है या क्या प्रोग्रेस देती है। तो अगर दोस्तों फ्यूल इंजेक्टर के अलावा इसके प्लग वगैरह ख़राब हों तो फिर भी गाड़ी की जो कंडीशन है वो कुछ और होती है और नई गाड़ी है, प्लग तो ख़राब हो भी नहीं सकते हैं। और अगर इग्निशन कोयल वगैरह ख़राब हो तो फिर चेक लाइट भी ऑन हो जाती है और पिस्टन जो है बिल्कुल काम नहीं करता है, इंजन वाइब्रेशन ज़्यादा करता है। तो इसमें इस तरह का कोई मसला नहीं था, चेक लाइट वगैरह कोई ऑन नहीं थी और इंजन में मामूली सी मिसिंग है। तो वो मैंने आपके सामने डायग्नोस किया, चेक किया, आप भी इसी तरह चेक कर सकते हैं। इसके जो फ्यूल इंजेक्टर होते हैं उनके स्विच हटाने से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा पिस्टन जो है या कौन सा इंजेक्टर किस नंबर का वो सही काम कर रहा है और कौन सा नहीं सही काम कर रहा। तो दोस्तों ये देखें फ्यूल इंजेक्टर इसके रिमूव करने के लिए आपको यहाँ से थोड़ी सी वायर होती है ये हटानी पड़ती है और उसके बाद इसको 12 नंबर के 2 बोल्ट्स लगे हुए होते हैं, सिर्फ उनको रिमूव करना पड़ता है। तो इन सब को रिमूव करने से पहले आपने देखा था कि मैंने हवा की मदद से साफ़ किया था। वो साफ़ करने का मकसद ये होता है कि फ्यूल इंजेक्टर के इर्द गिर्द जो है यहाँ पर काफ़ी डस्ट इकट्ठी हुई होती है, तो उस डस्ट को पहले हटा लेना चाहिए, हवा के ज़रिए उसको उड़ा लेना चाहिए। अगर आप उसको नहीं हटाएंगे और फ्यूल इंजेक्टर इसी तरह खोल देंगे तो फिर आप जब इनको रिमूव करते हैं ये आप देख सकते हैं फ्यूल जो है यहाँ निकलता है और वो फ्यूल के ज़रिए जो डस्ट होती है वो पिस्टन के अंदर चली जाती है जहाँ पर फ्यूल इंजेक्टर लगे होते हैं उसी रास्ते से। तो इसीलिए पहले यहाँ से अच्छी तरह से सफाई कर लेनी चाहिए और सफाई करने के बाद आपको फ्यूल इंजेक्टर जो हैं वो रिमूव करने चाहिए। तो फ्यूल इंजेक्टर इसके जो है इनको यहाँ से हटाएं तो फ्यूल जो है वो निकलता है दोस्तों। तो उसको अगर आप चाहें कि फ्यूल इंजेक्टर बिल्कुल ना निकले तो उसका तरीका इस तरह है कि इनको जो है फ्यूल इंजेक्टरों को रिमूव करने से पहले आप इंजन को जो है पीछे इसकी जो सीट होती है, बैक सीट जो होती है, उस सीट के नीचे इसका फ्यूल पंप लगा हुआ होता है, या आप उस पंप से उसका जो स्विच होता है पंप का उसको हटा दें, या आप जो फ्यूल वाली रिले होती है फ्यूल पंप वाली उस रिले को हटा दें। तो उसके बाद आप गाड़ी को स्टार्ट करें तो जो पाइपों में फ्यूल होगा वो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे तो वो थोड़ी देर में ख़त्म हो जाएगा, 1 मिनट में या 2 मिनट में, तो गाड़ी खुद ब खुद बंद हो जाएगी। तो उसके बाद आप फ्यूल इंजेक्टरों को खोल सकते हैं। तो ये देखें जी इनकी हालत, ये बिल्कुल बंद हुए हैं, किस तरह इनकी हालत हुई है आगे से, हालांकि इनको बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। अगर बिल्कुल वाइट भी ना हो तो इस तरह ब्लैक हो, लेकिन आगे से जो सुराख हैं वो कम से कम सही नज़र आने चाहिए। तो ये देखें जी अगर इस तरह फ्यूल ना रुके तो फिर आप इसका जो फ्यूल की टैंकी वाला कप होता है उसको अगर आप रिमूव कर दें तो फ्यूल की टैंकी के अंदर जो गैस होती है वो खुद ब खुद यहाँ से खारिज हो जाती है। ये देखें, तो इसको खोलकर आप इस तरह दोबारा बंद कर दें तो फ्यूल वहाँ से आना फिर भी बंद हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने वीडियो में से काफ़ी कुछ सीखा होगा या आप वीडियो में से काफ़ी कुछ सीखेंगे। उम्मीद करता हूँ अगर आप वीडियो को मुकम्मल देखते हैं तो आपको बहुत अच्छे से सब समझ आ जाएगी कि किस तरह से आप इस तरह गाड़ी को ठीक कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये देखें, सबसे पहले इसके आगे जो कार्बन जमा हुआ है इसको हम इस ब्रश की मदद से देख सकते हैं। आप रिमूव कर रहा हूँ मैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किसी भी ब्रश से, चाहे वो लोहे का हो या दूसरा ब्रश हो, आप उससे आसानी से साफ़ कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आगे इसमें लोहे जैसा ही जो मवाद है वो लगा हुआ है या प्लास्टिक है कुछ, लेकिन वो हार्ड होती है। ज़ाहिर ही अंदर इतना ज़्यादा टेम्परेचर होता है पिस्टन पे तो उसको ये जो है बर्दाश्त करते हैं। तो इतनी सी रगड़ इनको क्या कहती है, तो इसलिए आप इनको आसानी से यहाँ पर साफ़ करें। पहले जो कार्बन लगा हुआ है मैं आपको दिखाता हूँ, तो उसके बाद जी हम इसको दूसरे तरीके से अंदर से क्लीन करेंगे। पहले इस तरह आप अच्छी तरह से इनको बाहर से साफ़ कर लें। तो दोस्तों ये देखें आप, सुराख इसके बिल्कुल सही तरह से नज़र आ रहे हैं, अब बिल्कुल साफ़ हो चुकी हैं। अगर आप ये भी कहें कि बिल्कुल न्यू लग रहे हैं तो भी कोई हर्ज नहीं होगा। ये इसका नंबर लिखा हुआ होता है इसके ऊपर,
तो ये आप देख लें जी, बिल्कुल ओके हो चुकी हैं। तो उसके बाद जी इनको हम अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद, ये हमारे पास एक मशीन है, इसकी मदद से हम फ्यूल इंजेक्टर साफ़ करते हैं। इसके अलावा एक और मशीन भी है, उससे हम इनको टेस्ट भी कर सकते हैं, उसमें लगा के कि फ्यूल हमारा सही से आ रहा है या नहीं। तो दोस्तों इसमें एक लिक्विड होता है, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो ख़ास फ्यूल इंजेक्टरों के लिए ही होता है। और उसके अलावा अगर आप ब्रेक ऑयल इसमें यूज़ करें तो भी कोई हर्ज नहीं है। मैंने इस टाइम इसमें ये ब्रेक ऑयल डाला हुआ है। ब्रेक ऑयल डालने के बाद ये हमने इसको टाइम लगाया आधा घंटा, आधे घंटे के अंदर अंदर ये जो मशीन है वाइब्रेट करती है और लेज़र सिस्टम होता है इसमें। और उसके साथ साथ ये जो ऑयल हमने डाला ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, हीटअप होता है, तो फिर ये इस तरह से ऑटोमेटिक ही अंदर से साफ़ हो जाते हैं। तो आधा घंटा जी इसको कंप्लीट हो चुका है। वो होने के बाद हम इसको ये देख सकते हैं आप बाहर निकाल रहे हैं। ये काफ़ी गर्म है इस टाइम, इसलिए मैं ऊपर से इनको आहिस्ता आहिस्ता से पकड़ ही निकाल रहा हूँ। तो जी ये इंशाल्लाह इस तरह बिल्कुल ओके हो चुके हैं। ये कोई पहली गाड़ी नहीं है जिसके मैंने इस तरह किए हैं, बहुत सी गाड़ियों के मैं अब तक कर चुका हूँ इस तरह ही। तो बहुत अच्छी जो है इसके नताइज हैं, बिल्कुल सही हो जाती है गाड़ी। ये देखें, देखने में भी बिल्कुल साफ़ हो चुकी हैं, जो थोड़ा बहुत डस्ट वगैरह लगी हुई थी सब उतर चुकी है और अंदर से भी बिल्कुल क्लीन हो चुके हैं। अब जी हम इनको इंस्टॉल करते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये 4 सिलेंडर गाड़ी है, तो इसके 4 फ्यूल इंजेक्टर हैं। नए मॉडलों में 4 की जगह पे 8 भी होते हैं, डायरेक्ट फ्यूल इंजेक्टर भी होते हैं और ये वाले भी होते हैं। तो दोस्तों ये इसमें नीचे ओ रिंग आती है, रबड़ इसकी होती है या सीट भी इसको बोल सकते हैं, जिसके ऊपर फ्यूल इंजेक्टर फिक्स होता है। उनका भी ख्याल रखना चाहिए, अगर वो काफ़ी हार्ड हो चुकी हो तो उनको तब्दील करना चाहिए, लेकिन इसकी फ़िलहाल सही है, तो वो हमने चेक कर ली हैं, अपनी जगह पर मौजूद हैं। उसके बाद दोस्तों इंजन ऑयल ऊपर मैं लगा रहा हूँ। ये जहाँ पर भी ओ रिंग आती है इस काम में, मैकेनिकल काम में, जहाँ पर भी ओ रिंग इस्तेमाल होती है उसको ऑयल लगाकर ही इंस्टॉल करते हैं, फिर ही वो सही लगती है, अपनी जगह पर सही फिक्स होकर बैठती है। अगर आप इंजन ऑयल नहीं लगाते हैं तो बाज़ औक़ात तो सही लग जाएगी, लेकिन ज़्यादातर उसके ख़राब होने के, उसके कट जाने के या उसके टेढ़े लगने के ही चांस होते हैं। तो अगर वो थोड़ी सी भी टेढ़ी लगेगी या आप उसको फोर्स करेंगे वो कट जाएगी, तो वहाँ से फ्यूल जो है फिर लीक होना शुरू हो जाएगा। अगर वो फ्यूल वाली जगह है तो फ्यूल, अगर वो ऑयल वाली जगह है तो ऑयल लीकिंग शुरू हो जाएगी। इसलिए और इनको लगाने से पहले उसको ऑयल जो है वो ज़रूरी लगाना चाहिए, वो आप कोई भी लगा लें। तो ये हमारे फ्यूल इंजेक्टर इस तरह लग चुके हैं और लगाने के बाद उनके 12 नंबर जो बोल्ट्स हैं वो हमने लगा दिए हैं, उनको टाइट करते हैं। तो फ्यूल इंजेक्टर आप देख सकते हैं टोयोटा करोला गाड़ी में बिल्कुल सामने ही है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसके अलावा हालांकि जो टोयोटा की दूसरी गाड़ियाँ हैं उनमें काफ़ी मुश्किल होते हैं ये तब्दील करने। तो जी ये लगाने के बाद भी ये देखें किस तरह से आसानी से हरकत कर रहे हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल है, इस तरह इनको करना चाहिए। अगर ये सही फिक्स ना होते, ऑयल वगैरह ना लगाया होता, तो फिर इन्होंने एक जाम हो जाना था, हरकत नहीं करना था। तो ये अब इस तरह मुझे यकीन है कि ये बिल्कुल ओके हैं, सही इंस्टॉलेशन हो चुकी है, हमारी कोई लीकिंग का मसला नहीं होगा। तो उसके बाद जी ये आप इसकी जो मामूली सी वायर है सामने, इसको लगाते हैं हम। जहाँ जहाँ पर भी इसको फिक्स होना है, चेक करने की तो ज़रूरत पहले है नहीं है, इंशाल्लाह बिल्कुल ओके होगा। सब कुछ कंप्लीट करने के बाद ही हम इंजन को स्टार्ट करते हैं, तो बिल्कुल ओके इंशाल्लाह होगा। दोस्तों आप वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं। ये जी हमारी पहली स्टार्टिंग है, आप देख सकते हैं पहली दफ़ा स्टार्ट नहीं हुई है क्योंकि फ्यूल जो है पाइपों में से खाली हुआ होता है इसलिए, और पहली दफ़ा डायरेक्ट स्टार्ट करनी भी नहीं चाहिए, दूसरी दफ़ा में सही स्टार्ट हो जाती है। तो थोड़ा सा आपने देखा है जी, पहले इसने मिसिंग की है, लेकिन उसके बाद अब आहिस्ता आहिस्ता सही हो जाएगी, क्योंकि जब हमने फ्यूल इंजेक्टर खोले थे तो काफ़ी ज़्यादा फ्यूल जो है पिस्टन पर गिरा हुआ था, उसकी वजह से भी, फ्यूल ज़्यादा होने की वजह से भी गाड़ी जो है कुछ मिसिंग करती है स्टार्टिंग में। स्टार्ट करने के बाद आप देख लें, तसल्ली कर लें कहीं पर कोई लीकिंग तो नहीं है। जो फ्यूल इंजेक्टर आपने लगाए हैं या कोई चीज़ तो आप भूल नहीं गए, सब कुछ अच्छी तरह देख लेना चाहिए, क्योंकि फ्यूल अगर लीक हो तो उसका डर भी होता है कि कहीं से लीक हो तो स्पार्क होने की वजह से उसमें आग भी लग सकती है।
तो दोस्तों ये हमने इसको स्टार्ट किया दोबारा से, तो इंजन जो है हमारा बिल्कुल सही है। वो पहले जिस तरह मिसिंग कर रहा था वो बिल्कुल मिसिंग इसमें से ख़त्म हो चुकी है। ये देखें, अभी मैं आपको नज़दीक करके भी दिखाऊं। हाँ तो दोस्तों गाड़ी हमारी अब ये ठीक हो चुकी है इंशाल्लाह, और अब हम इसको रोड पर टेस्ट करेंगे। और उससे पहले मैं अभी आपको अंदर से भी दिखा देता हूँ कि पहले इसको एक्सीलेटर देते थे तो महसूस होता था कि गाड़ी जो है मिसिंग कर रही है, एक्सीलेटर थोड़ा स्लो ऊपर जाता था, और अब जो है बिल्कुल ओके हो चुका है। हाँ तो दोस्तों गाड़ी हमारी ये देखें, अभी मैंने दोबारा स्टार्ट की है, एक्सीलेटर देते हैं, चेक करते हैं, ये देखें बिल्कुल ओके हो गई है, बहुत अच्छी पावर है इंशाल्लाह। अब हम इसको रोड पर टेस्ट करेंगे। तो दोस्तों अगर आप टोयोटा से मुतल्लिक, टोयोटा गाड़ियों के इंजनों के मुतल्लिक या उसकी मेंटेनेंस के मुतल्लिक कोई भी इंफॉर्मेशन चाहती हैं तो ये चैनल टोयोटा गाड़ियों के लिए बहुत ज़्यादा वीडियोस का हामिल है, बहुत सी वीडियोस इस पे पहले से मौजूद हैं। अगर आप टोयोटा गाड़ी करोला वगैरह या कैमरी वगैरह या लैंड क्रूज़र, हाइलुक्स, हाईएस वगैरह किसी भी गाड़ी के इंजन के बारे में वीडियोस देखना चाहते हैं, V8 इंजन हो या 4 सिलेंडर या V6 इंजन हो, तो सब के इंजन की रिव्यूल्ड वीडियोस जो हैं या उसको डिसअसेंबल करने की वीडियोस जो हैं चैनल पर पहले से मौजूद हैं। आप चैनल को विज़िट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों हमारी गाड़ी इंशाल्लाह बिल्कुल ओके हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने वीडियो में से काफ़ी कुछ सीखा होगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज की वीडियो में दोस्तों यही इन्फॉर्मेशन थी। उम्मीद करता हूं कि आने वाली वीडियो का आपको इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।